हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज तो मैं कहीं घूमने नहीं जा रहा हूँ, पर मैं अपने नया लैपटॉप लिया जिसका अनबॉक्सिंग करना, जिसको मैंने आई डाटा की तरफ से लिया था। सो लेट्स गो। Here is the box. This is my new Macbook M1 Air with M1। इस पे कुछ है नहीं, ये पीसी है और साथ में सिर्फ दो ही सामान दिया है। एक है इसका चार्जिंग केबल, ओके, एंड सेकेंडली एक बुकलेट्स और एक चार्जिंग पॉइंट, मतलब प्लग। इसमें कुछ नहीं, ये खाली है। सो ये साइड में रखते हैं। सो देखते हैं इसके अंदर क्या है। इसके अंदर वी हैव सम बुकलेट्स एंड ऑल। इसमें मैनुअल कैसे खोलना है, क्या करना है, क्या क्या है इसका ऊपर पुस्ती है, और इधर पर और कुछ सामान है लाइक स्टिकर्स, या सम स्टिकर, एक्स्ट्रा स्टिकर। सो इसमें और कुछ नहीं है। सो वी हैव दिस ऑल थिंग्स। सो अपार्ट फ्रॉम दिस बुकलेट्स एंड ऑल, इसको एक साइड में रखते हैं। ये स्टिकर्स एंड ऑल, चार्जर, USB, क्या सी टाइप टू सी टाइप है। सो इट विल बी इंसर्ट हियर। सो ये सी टाइप चार्जर है इसका। तो साथ आते हैं लैपटॉप पे। दिस लैपटॉप, ओके, so you can see so first कि इसको मैं अगर इसे ओपन करूँ, ओपन, इट्स ओपन। सो लेट मी, इसको मैं एक्सप्रेशन दे रहा हूँ। इसमें कुछ है नहीं, सिर्फ दो सी टाइप पोर्ट है और एक माइक जैक है और ज़्यादा कुछ नहीं। एंड इट्स वेरी लाइट इन वेट, इट्स ओनली 1.29 किलोग्राम। So you can see it. So good. और ये I have given my passports। जब दुकान पे लिया था तभी हम लोग उसमें थोड़ा ओपन कर चुका था, just for ये कर रहे हैं। This open. So you can see the laptop as well slim। इसका डिस्प्ले है 13.3 इंच का। कीबोर्ड इज सम बैकलाइट मैजिक कीबोर्ड। इंटरनल है 256 SSD। इसका बाद इसका रैम है 8 GB रैम। इसका प्रोसेसर है मैक OS, हाँ, ऑपरेटिंग सिस्टम इस मैक OS। इसका चिपसेट है M1, जो कि ये एप्पल की तरफ से ही इसको बिल्डअप के। पहले आगे में क्या होता था कि इसमें इंटेल प्रोसेसर होता था, लेकिन अभी इसमें इंटेल नहीं है, इसमें खुद की प्रोसेसिंग है, प्रोसेसर है जो कि M1 प्रोसेसर है। सो यार इसको प्राइसेस का बात बोले तो इसका प्राइस लगभग 93,000 पे आते हैं। अगर स्टूडेंट ऑफर मिल जाएगा 6% का, जो स्टोर से लेके। That's all. Thank you for watching the video. Have a nice day.